Topic: Identify the pictures and write the first letter of it. यानी कि जो पिक्चर है उसको हम पहले आइडेंटिफाई करेंगे, उसके बाद हम लिखेंगे उसका फर्स्ट लेटर. ओके, सो which picture is this? Apple. किसका पिक्चर है ये? एप्पल. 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 ए. ए सुनेंगे तो हम क्या लिखेंगे? एप्पल. तो ए. ए के लिए हम कौन सा लेटर लिखेंगे? ए. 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 एप्पल. तो ए. ए सुनेंगे तो हम क्या बोलते हैं? ए. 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 एप्पल. सो ए. एप्पल. एप्पल. ए. फर्स्ट लेटर है ए, तो हम उसके लिए क्या लिखेंगे? ए. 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 एप्पल. तो यहाँ पे हमको लिखना है ए. Then, which picture is this? This is the picture of ball. Ball. ये है ball. बा. बॉल. बा. तो बा सुनेंगे तो हम कौन सा लेटर लिखेंगे? बा. किसका साउंड है? बी. बा सुनेंगे तो हम क्या लिखेंगे? बी. बा. बॉल. सो बा. बॉल. तो फर्स्ट क्या हुआ? बा. तो बा के लिए हम क्या लिखेंगे? बी. क्या लिखेंगे? बी. कैपिटल बी. This is the picture of lips. This is the picture of lips. Lips. La. La. तो ला के लिए हम क्या लिखेंगे? किसका साउंड है? एल. एल. ला. लिप्स. एल. ला. लिप्स. ला. तो ला के लिए हमको क्या लिखना है? एल. कैपिटल L. Then this is the picture of cup. ये है कप. कप. ये है कप. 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 तो क किसका साउंड है? मैम साउंड बुलाते हैं ना आपको. तो क किसका साउंड है? सी. कप. सी. कप. कैट. सी. कप. कैट. तो जहां पे हम बोलेंगे कप. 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 कैरेट. कप. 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 कैट. कप बोलेंगे तो हम क्या लिखेंगे? सी. सी. कप. कप. सी. कप. कप. तो क के लिए कौन सा लेटर आएगा? सी. आइसक्रीम. आइसक्रीम. इसका पिक्चर है ये आइसक्रीम. आई. आई. तो आई किसका साउंड है? आई. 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 आइसक्रीम. तो आई सुनेंगे तो हम क्या लिखेंगे किड्स? आई. आई. आइसक्रीम. सो यहाँ पे हम लिखेंगे आई. Then grapes. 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 G. Grapes. G. G. तो ग किसका साउंड है? जी. ग. Grapes. जी. ग. Grapes. तो हम ग सुनेंगे तो क्या लिखेंगे? जी. ग. Grapes यानी कि ग. तो जो फर्स्ट लेटर होता है उसके आधार पे हमको लिखना है ग. तो ग के लिए हम क्या साउंड बोलते
जे किसका साउंड है? ज। ज किसका साउंड है? ज। जे ज जग। जे ज जोकर। सो जग। ज जे जोकर। ज जे जग। जे ज जे जोकर। ज जे जग। जे ज जग। तो यहाँ पे हमको लिखना है जे। Then this is the picture of kite. K kite. K k। तो क के लिए क किसका साउंड है? क के लिए हम क्या लिखेंगे? कौन सा लेटर लिखेंगे हम? क। के को kite। क किड्स सबको याद रखना है। आप कहाँ से बोलना शुरू करते हो? काइट। तो क्या बोला आपने? क। तो क के लिए मैम ने आपको क्या सिखाया है? क के लिए आपको मैम ने क्या सिखाया है? क किसका साउंड है? के क काइट। सो क बोला तो हम लिखेंगे के। देन डस्टबिन। ये है डस्टबिन। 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 ड डस्टबिन। ड ड सुनेंगे तो हम क्या लेटर लिखेंगे? ड सुनेंगे तो हम क्या लिखेंगे? डी ड डस्टबिन। डक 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 ड ड ड के लिए क्या सिखाया है मैम ने? डी डी ड डक। डी ड डस्टबिन। तो डस्टबिन द डस्टबिन द द के लिए क्या आएगा? डी डी ड डस्टबिन। डी ड ड सुनोगे तो क्या लिखोगे? लेटर डी। तो यहाँ पे आपको लेटर लिखना है डी। सो किड्स आपको समझ में आ गया? राइट द फर्स्ट लेटर। आपको पहले पिक्चर को आइडेंटिफाई करना है और उसका साउंड आपको अपने माइंड में रखना है। एप्पल। एप्पल के लिए आएगा ए। मैंने अच्छे से समझा दिया ना? अभी आपको ऐसे ही नोटबुक में राइट द फर्स्ट लेटर लिखना है। बाय किड्स।